तो देखो गाइस, आज आपके लिए एक और नया व्हीकल लेकर आ गया हूँ। तो देखो अपने पास बहुत सारे अमेजिंग व्हीकल है। तो देखो कितना प्यारा लग रहा है, वाह। तो देखो कितने सारे व्हीकल आप लोग देख ही रहे होंगे, आपको वीडियो में दिख ही रहा होगा। देखो अपने बच्चों के लिए कितना प्यारा है व्हीकल, वाह। तो देखो अपने पास है ये वाला, मैं फर्स्ट में है। कौन सा व्हीकल है उसको देखो, कितना अमेजिंग लग रहा है, वाह सो क्यूट। कौन सा है देखो, ये है, इसका नाम है, क्या ना बताओ, इसको अपन एनिमल ट्रक ट्रक नाम दे देते हैं। बट इसमें लिखा कुछ और है, पंजाब ट्रक लिखा हुआ है, हॉट रेसिंग लिखा हुआ है। बट इसको अपन एनिमल बोले क्योंकि इसमें जानवर बहुत ज्यादा दिख रहा है आप तुम लोगों को। तो देखो इसके अंदर बहुत सारे प्यारे प्यारे, बहुत सारे छोटा छोटा एनिमलों का चित्र बना हुआ है। ऊपर देखो मुर्गी का भी चित्र बना हुआ है गाइस। तो देखो कितना अमेजिंग लग रहा है ना, वाह सो क्यूट। इधर नीचे को देखो, अपने पास है छोटा छोटा व्हीकल। तो इधर ये क्या कर रहा है, चलो इसको साइड की ओर रखते हैं। वाह सो वेरी नाइस, फैंटास्टिक। तो देखो कितना अमेजिंग है ना। चलो इसको इधर ही रख देते हैं। उसके बाद आपको एक और व्हीकल दिखाता हूँ। ये देखो अपने पास है मिनी छोटा ऑयल टैंक है अपने पास। देखो कितना अमेजिंग लग रहा है ना ये वाला। देखो इसका अंदर में स्टीयरिंग भी कितना प्यारा लग रहा है, वाह। इसका स्टीयरिंग भी बहुत सारा अमेजिंग लग रहा है। देखो बैठने के लिए अंदर दो सीट भी दिया हुआ है इसमें। अंदर स्टीयरिंग, इसका साइलेंसर देखो गाइस कितना प्यारा लग रहा है। अपना ऑयल टैंक है। ऑयल टैंक इसको तो आप लोग अपने जीवन काल में इसको देखे ही होंगे, बच्चों के खेलने के लिए ऐसे करके इसको बुलाएंगे, टिक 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 टिक। तो देखो इसका आवाज कैसे आ रहा है गाइस, वाह है ना अमेजिंग। इसका साइलेंसर भी कितना प्यारा है, वाह। तो देखो इसका व्हीकल भी बहुत सुंदर लग रहा है। ये देखो 1 2 3, उधर भी 3 है, इधर भी 3, मतलब टोटल 6 व्हीकल में चक्का दिया हुआ है। बहुत प्यारा और अमेजिंग लग रहा है गाइस। तो ऊपर देखो, वाह। इसके बाद अपने पास एक और है अपने पास, वो है अपने पास पोलो ट्रक। ये अपने पास जीप है, 4x4 जीप है। ये है जेसीबी और ये भी है जेसीबी, दो जेसीबी है अपने पास। ओके गाइस।